बड़ी खबर आ रही है क्रिकेट के मैदान से। भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने पाकिस्तान की महिला क्रिकेट टीम को जबरदस्त मात दी है और 88 रन से हरा दिया। इस वक्त की ये बड़ी खबर आ रही है। महिला विश्व कप टीम के मुकाबलों में पाकिस्तान को 88 रन से हराया है और भारत ने पाकिस्तान की पूरी टीम को 159 रन पर ऑल आउट कर दिया। भारत ने 247 रन बनाए थे और पाकिस्तान की टीम को महज 159 रन पर ढेर कर दिया। दीप्ति शर्मा और क्रांति गौड़ ने 3-3 विकेट लिए हैं। तो पाकिस्तान की पिटाई का सिलसिला लगातार जारी है। पहले एशिया कप में भारत के हाथों 3-0 से मात मिली और उसके बाद अब वर्ल्ड कप में महिला क्रिकेट टीम ने भी पाकिस्तान को हरा दिया है।